संबलपुर पुलिस बड़ धरणर कोरेक्स रैकेटर पर्दाफाश कर 10,800 बोतल कफ सिरप जबत होती। घटना गिरफ होती 26 जन। होली रे यह कोरेक्स को संबलपुर चढ़ा दर बिक्री करपटे किंगपिन पहुंची पारि नहीं पुलिस। सजई होईछि कार्टून बॉक्स उपरे धड़ाकना गुड़ाई सील करा जायछि। यह कौनसी साधारण सामग्री नहीं, यह होईछि बेआईन कोरेक्स। कोलकाता आसुथला ट्रक जोगे 100 कि 200 बोतल नुहे, पूरा 10,800 बोतल। यार आनुमानिक मूल्य 21 लाख टंकार ऊर्ध्व हेब। तेबे दलाल पाखे पहुंचवा पूर्व माड़ी बसी संबलपुर पुलिस। यह बेआईन कोरेक्स नील डुंगुरी पड़िया पहुंचवा पर धरिथिला पुलिस। घटना 26 जन को बांधिछि संबलपुर सदर पुलिस। सोनपुर बरगढ़ और संबलपुर जिलार अभियुक्त रही गिरफ मध्य। गोटे ट्रक रे कप सिरप आसला से कलकत्ता हुगली डिस्ट्रिक्ट रू आसबार प्लानिंग था। मेन उद्देश्य थिला कि जो होली रे से माने कंजप्शन करेंगे से माने जानी कि इलेक्शन टा आरंभ हो जाती। इलेक्शन शेड्यूल आसला पर अनाउंसमेंट पर तो से माने जानुछंती सबू स्टेट रे से माने पुलिस नाका स्टार्ट हो जाती। प्लानिंग थिला से आगु सबू जगह आसिक से स्टॉकटा करदेवे। होली उत्सव से किसी जिनस को कंज्यूम करेंगे तापर से आने पर इलेक्शन टाइम भी यूज करेंगे। से संबलपुर डिस्ट्रिक्ट पुलिस टीमटा से केस को ब्रेक करी। भीतर 3टा डिस्ट्रिक्ट रे लोक सामिल अच्छा, संबलपुर बरगढ़ एंड सोनपुर डिस्ट्रिक्ट रे। घटना गोटे ट्रक, गोटे बोलेरो, 2टी टेम्पो, गोटे स्कूटी, गोटे बुलेट, नगद 20,000 टंका, 12 गोटी मोबाइल जबत होईछि। जबत कप कोलकाता आसुला संबलपुर आसला भितर कौनसी गोटे भी जिले में धरा न पड़ा आश्चर्य करिछि समस्त को। एमानक ठारू गोटे खाता मिलिथिबा बेले सेथिरे समस्त पेडलर ना रही जनापड़ी। से गोटे केस से टोटल 26 एक्यूज आम अरेस्ट करूँ। 45 पैकेटा आम कप सिरप से सीज भीतर पाखापाखि 10,800 बोतल आम सीज करूँ। 11टा मोबाइल फोन सीज 6 व्हीकल सीज भीतर गोटे ट्रक, गोटे बोलेरो, 2टा ऑटो रिक्शा, गोटे स्कूटी, 1 बुलेट, 21,020 टंका सीज गोटे पॉकेट डायरी सीज। आम समस्त नेटवर्क को जाना पड़े कि केमती से आसुले, केमती से स्टॉक करते, केते लोगों को से डिस्ट्रीब्यूट करते। से हिसाब से आम टोटल 26 एक्यूज को आज अरेस्ट करूँ। तेबे केवल पेडलर मानक धरिबारे पुलिस सफल होइथिबा बेले मूल उत्सव बा किंगपिन पाखरे पहुंची पारिबारे विफल होउछि। फल प्रत्येक पर्वपर्वाणी समय संबलपुर में चोरारे पहुंची जाउछि कोरेक्स। संबलपुर कैमरा पर्सन मनोज गुणमणि विश्वास रिपोर्ट, न्यूज़ 7।